तो हेलो फ्रेंड, मैं हूं आपका दोस्त सजन कुमार और स्वागत है आप लोगों का हमारे यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए मैनी मिराज का 50+ कॉमेडी साउंड इफेक्ट को लाया हूं, जिन कॉमेडी साउंड इफेक्ट को मैनी मिराज भैया अपने कॉमेडी वीडियो पर ज़्यादातर यूज करते हैं। तो दोस्तों, मैंने इन कॉमेडी साउंड इफेक्ट का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। अगर आप चाहें तो उस लिंक पर क्लिक करके इसे बड़ी आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों, चलिए मैं आप लोगों को उन कॉमेडी साउंड इफेक्ट को सुना देता हूं।
哎呦我的妈！